मिट्टी कब है। अच्छा हम रील बनाए फ्रेंड। हाय सूरज भाई, कैसे हो? देख ये इससे कैसे सही है। गीला है यार, वहाँ पानी भरा हुआ है भाई। कितना लंबा मार दिया सिक्स यार। हाय फ्रेंड्स, हम देखो पार्क में छुट्टी हो गई है हमारी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सपोर्ट करो यार। हाँ भाई सपोर्ट करो प्लीज़। बहुत परेशान हूँ, वायरल नहीं हो रही है वीडियो। यू नो देनी अबाउट। ये देखो, अब तो आज संडे है, सारी की छुट्टी हो गई, सब जा रहे हैं। तो दोस्तों, अच्छा रील बनाऊँ? मिस्टर ब्लॉग फैमिली मेरे चैनल का नाम है, और मिस्टर ब्लॉग फैमिली के पास में ही दिल भी लगाना है जब भी मेरा चैनल आएगा, ऐसे नहीं आएगा। और प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। इस पार्क का यार नाम भी नहीं पता, मैं नया हूँ यहाँ का। पता है सूरज भाई क्या नाम है इस पार्क का? ये पार्क इस सड़सठ का है भाई। इसमें बहुत मेहनत की जाती है। अबाउट यू नोट। अरे व्हाट इज वो व्हाट हैपेंड? जामुन लगे हैं, चलो खाते हैं इसमें। हाँ एक भी नहीं लगा है, एक ही बार बारिश हुई थी, सारे हिल गए। कोई कम्युनिकेशन हो, कोई बर्दाश्त। सूरज भाई दोस्तों को हाय बोल दो। हाय हाय। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, भाई, सब्सक्राइब कीजिए। सेक्टर 65 में चल रहे हैं ना? हाँ सेक्टर 65 में चल रहे हैं। चलते रहेंगे क्या? और वीडियो चलती रहेगी और इससे ज़्यादा। अभी तो यार मैंने पता है माइक नहीं लिया है। मैं करो हाय हाय। हाँ माइक हो जाएगी तो और अच्छा वीडियो डालेंगे। सपोर्ट तो करो यार। सपोर्ट तो करें भाई, तो मैं कह रहा हूँ फ्रेंड प्लीज़ देखो, मैं सपोर्ट कीजिए प्लीज़ भाई लोग। मैंने देखा है वीडियो देख लेते हैं यार, 4 से 5 व्यूज़ आते हैं, उसके बाद में व्यूज़ ही नहीं आते हैं। क्या जाता है यार, मैं कहता हूँ देखने में जो थंबल होता है ना, वो मतलब हम रियल डालते हैं, ठीक है रियल, और कुछ लोग बना के डालते हैं तो उस पर जल्दी भाई लोग हैं ना जल्दी वीडियो देखते हैं, और हम रियल डालते हैं जो हमारा सीन है, जो हमारा फेस है। हाँ। जो हमारे घर का जो भी वीडियो बनाते हैं हम रियल डालते हैं। तो जो बना के डालते हैं ना, उन पे जल्दी लोग लाइक करते हैं और उस वीडियो को भी देखते हैं। पर मैं अपना रियल डालता हूँ, मैं ये सब नहीं करता हूँ। तो फ्रेंड्स, एक और वीडियो था मेरा पार्क का, वो मॉर्निंग का था, कभी किसी की और ये इवनिंग का है। ऐसा रिश्ता बना यार ऐसे पता है फ़ोन में सूरज भाई, फ़ोन वो कौन सा आता है जिसमें मतलब कैमरा ऐसे ही होगा? देखो भाई, एक इनकी ज़िंदगी है। प्लीज़ गाइस सपोर्ट कीजिए। मैं थोड़ा सा बेईमान हो जाऊंगा। किधर जा रहे हैं?